अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपकी बात में एक बहुत अहम टॉपिक लेकर आए हूँ जो आम तौर पर लोग मुझसे डिस्कस करते हैं, और वो है कि मकान बनाने के अखराजात। कि भाई हमने जो बजट रखा होता है उससे बहुत ज़्यादा लग जाता है, और जो हमें बताया जाता है उससे ज़्यादा क्यों लगता है। और होता ये है कि हम उसका अंदाज़ा नहीं क्यों लगा पाते। उसकी वजह सबसे ये है कि हमें एक गलत गाइड किया जाता है, और हमें ये बताया जाता है कि बस आपने एक ज़मीन ख़रीद लेनी है और उसके ऊपर ईंट, सरिया, रेत, सीमेंट, बजरी, दरवाजे, खिड़कियाँ और इस किस्म के अखराजात आते हैं, और उसकी एक वैल्यू बनाकर कॉपी पेंसिल से कोई भी साहब आपको बता देगा। दूसरे से पूछेंगे वो भी यही बताएगा, और तीसरे से पूछेंगे वो भी यही बताएगा। असल में इसके अंदर बहुत से ऐसे भी अखराजात हैं जो अनदेखे अखराजात कहलाते हैं। मसलन कैसे कि आप ज़मीन लेने गए और आपने ज़मीन की कीमत तो देख ली और उसको पे भी कर दिया, लेकिन उसके साथ प्रॉपर्टी कमीशन और दूसरे पेपर के अखराजात, ट्रांसफ़र फ़ीस, तो पहले तो आपको वहीं काम शुरू हो जाता है। उसके बाद मैं कुछ पॉइंट नोट किए हुए हैं, मैं आपको बताता हूँ कि उसके बाद जो है, अभी हम ज़मीन ले लेते हैं। हमने कभी ये चेक नहीं किया कि ज़मीन गहराई में है कि स्टेट है, और हमने घर बनाना होता है, चाहे 2 मरले का है, 5 का है, 10 का है, कनाल का है, और हम वो ज़मीन ख़रीद लेते हैं। अब क्या होता है कि जिस वक्त ज़मीन ख़रीद लेते हैं और हम उस पर घर बनाना शुरू करते हैं, तो हमें पता चलता है कि वो ये तो गहराई में है, और अब उसमें एक अलग उसमें ख़र्चा पड़ जाएगा कि उसमें मिट्टी डालकर, उसको गसू डालकर, जो भी उसका नाम है डालकर उसको ऊंचा करना पड़ता है, और वो ट्रॉलियों की अच्छी वाली कीमत पे करनी पड़ जाती है जो आपके बजट का हिस्सा नहीं होती। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हमें जो है नज़र आता है कि हम जो है अपना, एक मिनट में ताकि थोड़ा सा, अच्छा, मतलब हमें उसके अलावा हमने कभी ये अंदाज़ा नहीं लगाया कि बुनियादें खोदने के भी पैसे देने पड़ेंगे। वो जब बुनियादें खोदी जाती हैं, उसमें रोड़ी डालती है, वो अलग एक बजट हो जाता है। बंदा कहता है हैं ये भी पैसे देने पड़ेंगे। उससे आगे जब चलता है जी दीमक की दवाई डाल लें, दीमक लग जाएगी, वो भी ऐसी 10, 20, 25, 30 हज़ार रुपये की दवाई डाल जाती है। अब ये वो अखराजात हैं जो आपने बजट नहीं किए हुए और आपने एक मखसूस बजट रखा हुआ है घर बनाने का। अच्छा, एक बहुत दिलचस्प है सीवरेज सिस्टम। कोई इसको नहीं करता कैलकुलेट, इसका कोई तखमीना नहीं लगाता। और क्या होता है कि जब वो सीवरेज सिस्टम की बारी आती है और जब उसके लाने पड़ते हैं उसके बड़े बड़े सीवरेज सिस्टम के पाइप्स, और उसकी जब पेमेंट करता है तो तब उसे पता चलता है कि ये तो बजट अभी स्टार्ट में ही सारा बुनियादों भी लग गया है, क्योंकि अभी तो आगे शुरू होना है। अच्छा, फिर आ जाता है कि सरिया। अच्छा, वो एक तखमीना होता है कि जी सरिया छत पे डलना और वो इतने टन लग जाएगा, और बिल्कुल आप उस तरह काम शुरू कर देते हैं, लेकिन आपको अंदाज़ा नहीं होता कि दरवाज़ों के ऊपर, जो दरवाजे हैं उनके ऊपर सरिया की सलाखें पड़ती हैं, खिड़कियों के ऊपर सरियों की सलाखें पड़ती हैं, और इस तरह के वो पूरे घर में जब पड़ती हैं तो फिर पता चलता है कि वो तो एक अलग टन ही बन गया वो भी। और वो एक टन के अलग लगा लें, मतलब अगर 80 रुपये या 90 रुपये या 100 रुपये के हिसाब से है तो समझ लें कि आपका वो अच्छा वाला पैसा लग गया। अच्छा, उसके बाद जो है मुतफरिक अखराजात बहुत से शुरू हो जाते हैं आपके, कि जी आप किसी आर्किटेक्ट को दिखाएं, जी बुलाएं, वो आपको थोड़ा सा और बेहतर कर दे। चौकीदार आपको रखना पड़ जाता है। उसके बाद वैसी कीमतें बढ़ती रहती हैं। उसके बाद लकड़ी और रोगन का वक़्त आ जाता है, और उस वक्त आपकी ये हालत हुई होती है कि सारा पैसा आपका सीमेंट, बजरी और ईंट पे लग गया होता है, लोहे पे, और अब जो सबसे अहम काम है जिसमें घर के दरवाजे लगने हैं, रोगन होना है, उस पर आप जो है हाथ उठा लेते हैं, और उस वक्त समझ नहीं आती कि अब इस घर कैसे मुकम्मल होगा। अब उसका एक ही हल होता है कि बस उसको फटाफट ख़त्म करके बड़ा सा कोई दरवाज़ा लगा के घर में घुस जाए, और बाद में हम इसको बना लेंगे, और वो बाद में कितने साल लग जाएंगे, बस फिर आप जब अंदर चले गए रहने के लिए तो फिर वो भी बहुत मुमकिन नहीं है। और अगर आप किसी के सोच कर्जा लेते हैं तो आपके सर पे चढ़ता है। नहीं तो आजकल कारोबारियों ने तो सही पकड़ा हुआ है कि दूसरे के पैसे ना दो और घर मुकम्मल कर लो, वो फिर मांगता रहेगा तो उसको देते रहेंगे 5-5 हज़ार रुपया। तो बराए मेहरबानी जब भी आप घर बनाएं, मकान बनाएं, कोशिश करें कि तखमीना जो है वो ना लगाएं जो बिल्कुल आपको बताया जा रहा है, बल्कि अनदेखे अखराजात जो है ये एक अच्छे भले मतलब पैसे ले जाते हैं घर बनाने में। तो लिहाजा अनदेखे अखराजात पे खुसूसी तौर पर तवज्जो दें और फिर बजट बना के घर बनाना शुरू करें। इंशाअल्लाह ताला आपको मेरे इस राय का और इस मशवरे का ज़रूर फ़ायदा होगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अभी आपने मेरा वीडियो देखा है मकान बनाने के अनदेखे अखराजात। ये आर्टिकल की सूरत में भी दुनिया अखबार में छप चुका है, जिसकी डिस्क्रिप्शन इस वीडियो के साथ नीचे आ जाएगी। और अगला जो मेरा प्रोग्राम है वो शिफ्टिंग के बारे में होगा, जो हमें शिफ्टिंग करनी पड़ जाती है घरों की या दुकानों की या अदारों में, हमें सामान को शिफ्ट करना पड़ता है तो हमें बहुत सी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। तो अगला जो प्रोग्राम है वो मेरा शिफ्टिंग के बारे में होगा। बहुत शुक्रिया। आरिफ मीलवान, ग्रीन टीवी।